Hello students, class 3rd, subject science and chapter number 7. Today we'll discuss the beak of the parrot. Beaks क्या होता है? जो माउथ के आगे जो आपको ये वाला हिस्सा दिखता है ना, दिस इज़ कॉल्ड बीक. अब आपको ध्यान रखना है कि बर्ड्स के कोई टीथ नहीं होते हैं. ये जो भी अपना फूड खाते हैं दिस इज़ ईटन विद द हेल्प ऑफ दिस बीक. इस बीक की हेल्प से क्या करा जाता है? फूड खाया जाता है. सो एवरी बर्ड हैज़ अ डिफरेंट काइंड ऑफ बीक. इसमें कुछ 7-8 टाइप्स होते हैं. विल सी इन द क्लास. फर्स्ट आता है स्ट्रॉन्ग, शार्प एंड हुक्ड बीक. हुक्ड का मतलब जैसे हुक बना रहता है ना, कभी आपने घरों में हैंगर अगर कभी देखा हो ना, तो हैंगर भी कुछ ऐसे ही शेप का होता है. तो ऐसे ही बीक ईगल की होती है, वल्चर एंड काइट्स हैव दिस काइंड ऑफ बीक्स. ये क्यों होता है? बिकॉज दे आर टेंड टू ईट स्मॉल एनिमल्स. छोटे एनिमल्स को ये खा सकते हैं और ये खाते भी हैं. इस वजह से इनकी कुछ ऐसी बीक होती है. दे आर कॉल्ड बर्ड ऑफ प्रे. इनको प्रे के बर्ड या फिर बर्ड ऑफ प्रे कहा जाता है. दे हैव स्ट्रॉन्ग शार्प एंड हुक बीक फॉर टीयरिंग फ्लेशेस. तो ये जो इनकी बीक है ना, ये क्यों हेल्प करती है? ये क्या हेल्प करती है? ये इनको जो एनिमल फ्लैश है ना, उसको ईट करने के या फिर उसको टीयर करने की हेल्प करती है. सेकंड आता है शॉर्ट एंड हॉर्नी बीक. तो ये किसकी होती है? ये होती है पिजन की, स्पैरो एंड पीकॉक की. तो जो आपको दिख रहा है ना, दिस इज़ द शॉर्ट एंड हॉर्नी बीक. दिस टाइप ऑफ बर्ड जनरली ईट्स द नट एंड सीड. ये कुछ जो नट्स या फिर सीड्स होती है ना, तो उनको खाते हैं. तो ये जो इनकी बीक है ना, ये हेल्प करती है इनको, ताकि ये जो नट्स और ग्रेन्स है ना, इनको ये क्या कर सके, इनको टीयर कर सके या फिर इनको ब्रेक कर सके, जो कि काफ़ी हार्ड होता है ना, उनको ब्रेक करने की काम आता है. एक और आता है शॉर्ट एंड कर्ड बीक. तो ये होती है पैरट की. पैरट हैज़ अ शॉर्ट एंड कर्ड बीक टू ब्रेक नट्स एंड बाइट हार्ड फ्रूट. ये भी क्या करते हैं? नट्स को ब्रेक करके फूड को खाते हैं. तो इनकी भी क्या होती है? कर्ड और शॉर्ट बीक होती है. फोर्थ आता है स्ट्रॉन्ग, हैवी एंड चीजल शेप्ड बीक. तो ये किसकी होती है? देखो, इस टाइप की जो बीक है ना, ये होती है वुड पीकर की. वुड पीकर की जो बिक है ये काफ़ी स्ट्रॉन्ग होती है. दिस इज़ वेरी स्ट्रॉन्ग, हैवी एंड चीजल शेप्ड. ये जो चीजल शेप्ड का मतलब, अगर कभी आपने घर बनते देखा हो ना, तो उसमें एक छेनी का यूज़ आता है जिससे सीमेंट को लगाया जाता है. सो इसको हम इंग्लिश में कहते हैं चीजल. और उसी शेप की ये बीक होती है इनकी. ये काफ़ी स्ट्रॉन्ग होती है, जो कि इनको हेल्प करती है ट्री में होल करने में. इट हेल्प्स देम टू डिग ए होल इन द ट्रंक ऑफ द ट्री, है ना. और ये ट्री में होल करना क्यों चाहते हैं? बिकॉज दे वांट टू कैच इंसेक्ट्स एंड मेक इट्स नेस्ट. अपना घोंसला बनाने के लिए और इंसेक्ट को पकड़ने के लिए काम आती है. फिफ्थ आती है लॉन्ग एंड सिलेंडर बीक. तो लॉन्ग एंड सिलेंडर बीक किसकी होती है? हुक की होती है. दिस इज ए हुपी और हुक, जो भी आप इसको कहना चाहो. इट इज़ वेरी लॉन्ग एंड सिलेंडर बीक. दिस बीक हेल्प्स इट पुल आउट इंसेक्ट्स फ्रॉम देयर हाइडिंग प्लेसेस. ये इंसेक्ट को उनके हाइडिंग प्लेसेस से बाहर निकालने की काम आती है. आप देख भी सकते हो, ये थोड़ी लंबी सी है ना, तो ये छोटे प्लेसेस में इजीली चली जाएगी. सिक्स आती है ब्रॉड एंड फ्लैट बीक. तो ब्रॉड या फिर ब्रॉड का मतलब होता है चौड़ा, है ना, और फ्लैट मतलब होता है पतला, या फिर आप इसको फ्लैट भी कह सकते हो. फ्लैट मतलब जैसे हमारी प्लेट होती है ना, बिल्कुल पतली सी, वैसा कुछ, है ना. और ये किसकी होती है? डक्स की होती है या फिर गूस की होती है. When they take muddy water with the insects in the beak, this muddy water flows out from the tiny holes leave behind the plant and insect inside the beak. तो क्या होता है, जैसे आप देख भी सकते हो, these beaks have holes in them. तो जो इंसेक्ट है ना, ये तो अगर लेते हैं ना, तो मडी वाटर के साथ आता है. तो मडी वाटर क्या होता है? कीचड़ का पानी बाहर निकल जाएगा सॉल से और इंसेक्ट इनके अंदर रह जाएगा. तो ये इस तरीके से अपना फूड क्या करते हैं? खाते हैं. नेक्स्ट आती है हमारी लॉन्ग एंड थिन कर्व्ड बीक. तो ये किसकी होती है? ये सनबर्ड की होती है. सनबर्ड ये वाला कुछ इस टाइप का बर्ड होता है. दिस इज कॉल्ड अ सनबर्ड. दिस बीक हेल्प देम टू सक द नेक्टर. देखो, नेक्टर मैंने आपको प्रीवियस चैप्टर में बताया था, जो एक स्वीट जूस होता है फ्रॉम द फ्लावर, इसको हम क्या कहते हैं? नेक्टर कहते हैं. ठीक है. सेम इसी तरह की बीक होती है हमिंग बर्ड की भी. लास्ट एक और आता है हमारा शॉर्ट एंड ब्रॉड बीक. शॉर्ट मतलब छोटी, ब्रॉड मतलब मैंने अभी आपको बताया चौड़ा. ठीक है. सॉलो हैज़ शॉर्ट एंड ब्रॉड बीक. सॉलो एक टाइप का बर्ड आता है जिसकी होती है, दे ईट टाइनी इंसेक्ट्स, देयर माउथ एंड टंग आर वेरी स्टिकी. दीज बर्ड केप्ट
कीप देयर बीक ओपन वाइल फ्लाइंग। तो ये जो बर्ड है ना अपने जो बीक है इसको ओपन रखते हैं, और इसमें क्या रहता है कि जो बिल्कुल स्मॉल एनिमल्स होते हैं या फिर जो स्मॉल फ्लाइंग इंसेक्ट होता है ना वो ये ओपन बीक के अंदर आ जाता है, और इस तरीके से ये क्या करते हैं अपने माउथ के अंदर उनको फंसा लेते हैं, क्योंकि इनकी जो टंग होती है और माउथ होता है ना काफ़ी स्टिकी होता है। तो इस तरीके से अपना फूड लेते हैं। तो ये काफ़ी टाइप्स के अलग अलग हो गए, इनको आप वापस एक बार रीड करना, नहीं तो एक बार में याद नहीं होंगे ये। ओके।